एबनॉर्मल कंबशन इन एसआई इंजन्स। ठीक है, क्या होता है जब कंबशन एबनॉर्मली होने लगे। ठीक है, सबसे पहली बात तो ये देखो कि ये स्पार्क प्लग है, और एक चीज़ बहुत लोग के क्वेश्चन आता है डाउट में कि ये स्पार्क प्लग इतना हाई वोल्टेज जो प्रोड्यूस कर रहा है ये एक्चुअली में कर कैसे रहा है, जबकि हम लोग गाड़ी में मात्र 25 वोल्ट का बैटरी लगाते हैं। तो एक्चुअल में पूरा मैकेनिज़्म है जिसमें 25 वोल्ट से लेके 10,000 वोल्टेज तक का जर्नी होता है, और ट्रांसफार्मर वगैरह टाइप का होता है चीज़, उसे बैटरी इग्निशन सिस्टम कहते हैं। उस पर मैंने एक वीडियो बना रखा है, वो आप देख सकते हो। तो अगर इंटरेस्ट आ रहा है तो उस पर आप डेफिनेटली जा सकते हो। तो ठीक है, तो अभी ये देख लेते हैं एबनॉर्मल कम्बशन इन एसआई इंजन्स। क्या होता है कि कई बार कम्बशन एबनॉर्मली हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, जैसे हमारा पेट्रोल इंजन है, ठीक है, पेट्रोल का ऑटो इग्निशन टेम्परेचर कितना होता है, 280 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, अब देखने वाली बात यह है कि सोचने वाला बात यह है कि यहाँ पर एबनॉर्मल कम्बशन कब होगा। देखो, हमने पहले भी बात किया था कि ये फ्लेम का यहाँ प्रोपोगेशन होता है। ठीक है, ऐसे ऐसे करके फ्लेम का प्रोपोगेशन होता है, और ये इनलेट वाल्व है, ये एग्जॉस्ट वाल्व है। ठीक है, तो ये जो यहाँ पर फ्लेम का प्रोपोगेशन हो रहा है, इससे क्या हो रहा है कि इस पिस्टन के बॉटम में कुछ एयर फ्यूल के पार्टिकल्स होंगे, इनको कंटिन्यूसली रेडिएशन के फॉर्म में एनर्जी मिलते जा रहा है। जैसे आप आग जलाते हो ठंडे में, तो और आप दूर भी खड़े हो तो आपको एनर्जी मिलते रह रहा है इस रेडिएशन के फॉर्म में। तो क्या है ना कि इस पिस्टन पे बॉटम बॉटम वाले पार्टिकल्स पर जो पेट्रोल के पार्टिकल्स हैं, जैसे हमने इसको कुछ कंप्रेस किया है। ठीक है, अभी तक ये प्रोसेस कंप्रेशन का चला, तभी तो हमने स्पार्क किया, और कंप्रेशन के प्रोसेस में इन पार्टिकल्स का टेम्परेचर जो है वो 150 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया। ठीक है, अब क्या है कि इनको ये कंटिन्यूसली रेडिएशन के फॉर्म में यहाँ से एनर्जी मिल रहा है। ठीक है, इन पार्टिकल्स को, प्लस यहाँ पे एक पिस्टन भी है, पिस्टन में भी एनर्जी कंडक्शन के थ्रू, पिस्टन चूँकि सिलेंडर पूरा गर्म हो जाएगा ना, तो पिस्टन से भी इसे कुछ एनर्जी मिलेगा कंडक्शन के थ्रू। यहाँ रेडिएशन से मिल रहा है कंडक्शन से, जिस कारण से इस फ्यूल पार्टिकल्स का टेम्परेचर जो है 150 डिग्री सेल्सियस से बढ़ेगा, 160 होगा, और ऐसे बढ़ते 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 ये अपने ऑटो इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँच जाएगा। ठीक है, हाँ, तो हमने क्या कहा था कि ये जो फ्यूल के पार्टिकल्स हैं ये इतने ये जो यहाँ पर ये फ्यूल के पार्टिकल्स हैं, इन्होंने अपना वेव फ्रंट देना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, अपना फ्लेम फ्रंट देना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि इसका टेम्परेचर जो है बढ़ करके ऑटो इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँच गया है। तो ये भी पार्टिकल अपना फ्लेम फ्रंट इधर से देने लगेंगे, और फाइनली जो है जब ये फ्लेम फ्रंट और ये फ्लेम फ्रंट आपस में टकराएंगे, तो उसकी वजह से क्या होगा कि एक सडन इम्पैक्ट पड़ेगा पिस्टन पे, और एक पिंग टाइप का आवाज़ देगा। पिंग इसे कहेंगे, पिंगिंग, नॉकिंग और डिटोनेशन, ये तीनों नाम एक ही हैं। ठीक है, तो ये था पूरा एबनॉर्मल कंबशन इन एसआई इंजन। ठीक है, तो हुआ क्यों, जब दो फ्लेम फ्रंट पिस्टन के सतह पे कुछ हॉटस्पॉट जनरेट हो गए थे, और जो कि अपने ऑटो इग्निशन पे पहुंच गए, और उनका टेम्परेचर बढ़ने के कारण यहाँ से जो फ्लेम फ्रंट आ रहा है, यहाँ से भी एक फ्लेम फ्रंट जनरेट होने लगेगा। और जैसे एक सूखे घास के फील्ड में जब दोनों तरफ से कोई आग लगाता है, तो इधर से भी एक फ्लेम फ्रंट आता है, आग का फ्रंट, और इधर से भी, जो दोनों मिलता है तो एक मैसिव एनर्जी जनरेट होता है बीच में। कुछ ऐसा ही इधर भी होगा कि दोनों जब वेव फ्रंट फ्लेम फ्रंट टकराएंगे तो एक सडन इम्पैक्ट पड़ेगा पिस्टन पे, जिसके वजह से पिस्टन का तहस नहस हो सकता है। तो ये तो नॉकिंग था। और हॉटस्पॉट कहाँ कहाँ जनरेट होता है, तो पिस्टन के सतह पे होता है। कुछ लोग बोलते हैं कि पिस्टन के वॉल पे भी होता है, पर ऐसा नहीं होता, क्योंकि पिस्टन के वॉल पर हम लोग कूलिंग
मैकेनिज़्म अटैच करते हैं, तो और एक जगह होता है एग्जॉस्ट वाले जगह पे होता है, ठीक है, क्योंकि जो भी गैसेस एग्जॉस्ट से निकलते हैं वो काफ़ी हाई टेम्परेचर से निकलते हैं, तो इसका टेम्परेचर एग्जॉस्ट वाल्व का काफ़ी ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे भी एक हॉटस्पॉट बनने का खतरा रहता है। तो देखो यहाँ से भी नॉकिंग हो सकता है कभी कभी। देखो यहाँ से ऐसे पिस्टन का वेव फ्रंट निकलेगा और इधर से इसके वेव फ्रंट निकलेंगे और दोनों कोलाइड कर जाएंगे, तो यहाँ पे भी एक नॉकिंग का खतरा रहता है, ठीक है। इस वजह से ये जो इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व होता है, इनका जो दूरी रहता है वो काफ़ी क्लोज रखते हैं, ताकि ये जो वेव फ्रंट है, फ्लेम फ्रंट है, वो एक दूसरे के साथ मर्ज हो जाए, ये अलग अलग ना हो, एक साथ ही हो, इसलिए ज़्यादा डिस्टेंस नहीं रखा जाता है, ठीक है। तो ये नॉकिंग होने का कारण क्या क्या है? कंप्रेशन रेशियो एक वन ऑफ द रीज़न हो सकता है। ये ज़्यादा हाई कंप्रेशन रेशियो रखने से क्या होता है कि टेम्परेचर ज़्यादा, देखो कंप्रेशन रेशियो क्या होता है, कंप्रेशन रेशियो बढ़ाने से क्या होता है, ज़्यादा कंप्रेस होगा एयर तो ज़्यादा हीट होगा, ज़्यादा हीटिंग होगा तो ज़्यादा एयर का टेम्परेचर जो 150 डिग्री सेल्सियस था पहले, अब ये होगा कंप्रेशन के बाद हो जाएगा, कंप्रेशन के बाद हो जाएगा 180 डिग्री सेल्सियस। तो अब ये 180 से 280 आराम से पहुंच सकता है, मतलब ज़्यादा कंबशन का जर्नी आसान हो जाएगा। तो कंप्रेशन रेशियो हम बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं कर सकते, ठीक है। इस वजह से ऐसा इंजन में जो कंप्रेशन रेशियो रखा जाता है वो 6 से 10 ही रखा जाता है। और एफिशिएंसी जो है ऑल्दो लो होता है, लेकिन एफिशिएंसी ज़्यादा बढ़ाने के चक्कर में हम पूरे सिस्टम का वाट नहीं ना लगा सकते हैं, वाट नहीं लगा सकते हैं, इसीलिए 6 से 10 में ही इसका कंप्रेशन रेशियो रखा जाता है। ज़्यादा कंप्रेशन रेशियो रखोगे तो अंदर का एयर का टेम्परेचर ज़्यादा इंक्रीज़ होगा, ज़्यादा इंक्रीज़ होगा तो जो 150 है वो अपना 180 190 हो जाएगा। अब 190 से 280 पहुँचना तो काफ़ी आसान है, तो ये वन ऑफ द रीज़न है। अच्छा, कई बार होता है कि हम लोग गाड़ी को जो है गाड़ी में लोड इंक्रीज़ कर देते हैं। लोड इंक्रीज़ करने से ज़्यादा फ्यूल जलता है, ज़्यादा इंजन पे लोड आता है, ज़्यादा हीटिंग होता है, उस वजह से भी नॉकिंग होता है। एक फैक्टर और होता है जिसको इनलेट टेम्परेचर, कई बार हम लोग गर्म रीजन में चलते हैं, जैसे मान लो कि सहारा रेगिस्तान में हम लोग गाड़ी लेकर चल गए, तो वहाँ का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होता है, तो उस वजह से सराउंडिंग के टेम्परेचर की वजह से भी कई बार इंजन का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, उस वजह से भी नॉकिंग होता है। और कुछ और रीज़न्स भी हैं, जैसे लोकेशन ऑफ स्पार्क प्लग तो हमने बता ही दिया कि स्पार्क प्लग और एग्जॉस्ट वाल्व को ज़्यादा दूरी पे नहीं रखा जाता है। वी नीड टू प्लेस द स्पार्क प्लग नियर द एग्जॉस्ट वाल्व, ठीक है। और एक रीज़न है लोड का फैक्टर, मैंने बता ही दिया। अब क्या होता है, कई बार जब इंजन का स्पीड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, तो फैक्टर्स अफेक्टिंग नॉकिंग में क्या क्या लिखना होगा? नंबर 1 कंप्रेशन रेशियो। अच्छा, पहले सब समझ लेते हैं उसके बाद लिख लेंगे, ठीक है। तो उसके बाद क्या है कि कई बार जो है स्पीड, इंजन का स्पीड आप बढ़ा देते हो, तो उस वजह से क्या होता है, ये इंजन में वाइब्रेशंस बहुत ज़्यादा होने लगते हैं। तो जो ये पिस्टन के मॉलिक्यूल यहाँ पर थे, ये अपना टेम्परेचर बढ़ा ही रहे थे कि वाइब्रेशन के वजह से इसको एक झटका मिला और ये पिस्टन ऊपर, जो पिस्टन के मॉलिक्यूल्स गर्म हो रहे थे ये ऊपर उठ गए, ठीक है, और एक नया फ्यूल पार्टिकल अब नीचे आ गया। तो ये जो फ्यूल पार्टिकल जो ऊपर उठ गया, ये गर्म हो ही रहा था कि इसको सडन एक टर्बुलेंस मिल गया, जिसके कारण से स्पीड ज़्यादा रखने से नॉकिंग टेंडेंसी कम होता है, स्पीड ज़्यादा रखने से वाइब्रेशन इंक्रीज होता है, और जो पिस्टन जो आराम से गर्म हीट एनर्जी को ले रहा था रेडिएशन के फॉर्म में, ये ऊपर उठ गया, तो उस वजह से नॉकिंग डिक्रीज होता है। कई बार डायमेंशन ऑफ सिलेंडर भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर रहता है, कि अगर हम सिलेंडर का डायमेंशन को एक हद से ज़्यादा इंक्रीज कर दें, मतलब लेंथ जो है, अगर वो डायमीटर से कहीं ज़्यादा है तो उससे क्या होगा, देखो अगर लेंथ मेरा डायमीटर से ज़्यादा है तो इसका मतलब क्या है कि ये पिस्टन का लंबाई ज़्यादा है, ठीक है। तो अब इससे होगा क्या,
साइज़ बढ़ने से क्या हो जाएगा, ये जो वेव फ्रंट यहाँ से जनरेट होंगे स्पार्किंग की वजह से, इसको काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा। उसके वजह से क्या होगा, नॉकिंग टेंडेंसी बढ़ जाएगा। ठीक है, क्यों बढ़ेगा, क्योंकि ये लेंथ बड़ा है डायामीटर से, L ग्रेटर देन D है। तो यहाँ पे जो सतह पे जो मॉलिक्यूल्स बैठे हैं, इस ये जो है ये वेव फ्रंट अपना पूरा ट्रेवल करेगा, ठीक है, इसके अंदर, और एक टाइम लेगा, काफ़ी टाइम कंज्यूम करेगा नीचे पहुँचने तक। तो इस फ्यूल पार्टिकल को आराम से एनर्जी रेडिएशन से मिलते रहेगा, ठीक है। और वहीं डायामीटर अगर बड़ा कर दोगे लेंथ से, तो ये जो फ्रेम फ्रंट है ये तुरंत नीचे पहुंच जाएंगे, जिस वजह से इस फ्यूल पार्टिकल्स को उतना एनर्जी नहीं मिल पाएगा। ये इंतज़ार ही कर रहा था, ये इसको फ्लेम फ्रंट यहाँ तक बॉटम में पहुँच गया, इस वजह से इसको रेडिएशन के फॉर्म में सफिशिएंट एनर्जी नहीं मिल पाया, जिसकी वजह से ये ऑटो इग्निशन पे नहीं पहुँच पाया। तो अगर साइज़ ज़्यादा है तो क्या होता है कि प्रेशर वेव जो है वो ज़्यादा बनता है, ठीक है, मतलब मोर प्रेशर वेव, और उसके वजह से टेम्परेचर एट द मतलब इफ़ लेंथ ऑफ सिलेंडर इज लेस टेंडेंसी ऑफ नॉकिंग रिड्यूसेस, इफ प्राइमरी वेव कैन ट्रेवल लार्जर डिस्टेंस टेंडेंसी ऑफ नॉकिंग विल इंक्रीज। ठीक है, मतलब सिंपल से भाषा में समझो ना कि ये लेंथ ज़्यादा है तो ये वेव फ्रंट ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, तब तक ये अपना टेम्परेचर काफ़ी हद तक बढ़ा लेगा। यहाँ पे कम डिस्टेंस ट्रैवल किया तो इतना टेम्परेचर नहीं इंक्रीज़ हो पाया, इस वजह से यहाँ नॉकिंग कम होगा। एक फैक्टर और है, एडवांस स्पार्किंग। कुछ लोग करते हैं कि पहले ही स्पार्क दे देते हैं, जैसे यहाँ पे 160 डिग्री पे स्पार्क दिए थे, ठीक है, अब यहाँ पर क्या करेंगे, कुछ लोग पहले स्पार्क दे देंगे। तो पहले स्पार्क देने से क्या होता है, नॉकिंग टेंडेंसी बढ़ जाता है। रीज़न क्या है, हाँ, तो स्पार्क एडवांस स्पार्किंग करने से भी नॉकिंग टेंडेंसी बढ़ जाता है। तो ये टोटल 7 फैक्टर है जो कि नॉकिंग टेंडेंसी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। कंप्रेशन रेशियो, इनलेट टेम्परेचर, लोड, स्पीड की वजह से टर्बुलेंस होता है, जिसके वजह से पिस्टन के सतह पे जो पार्टिकल्स हैं वो एक जगह स्थिर नहीं रहते, डायमेंशन, एडवांस स्पार्किंग, लोकेशन ऑफ स्पार्क। ठीक है, तो ये था नॉकिंग इन एसआई इंजन। नॉकिंग डेटोनेशन कह लो, पिंगिंग कह लो, बहुत सारे नाम। अब सीआई इंजन के कंबशन का कहानी देखेंगे।